बात्या प्रभावहीन होगाकू किछि समय लागिब। आज संध्या पर्यंत उत्तर ओडिशार किछि जिल्लारे पवन गति 60 रु 80 किलोमीटर रहिबो। वर्षार परिमाण बढ़ी पारे। काली अपराह्न सुधा पाणीपाग स्थिति स्वाभाविक होई पारे। कलिंग टीवी को सूचना दैछन्ति वरिष्ठ पाणीपाग विज्ञानी डीआर पटनायक। राति तार इंटरेक्शन आरंभ है लैंड रे 130 रु 330 आ एबे लैंडफॉल प्रोसेस कंप्लीट हे गेला। आमे से जो आवर्ली बुलेटिन 830 बेस रे आमे जो इश्यू करू सेठी आमे सेटा मेंशन करिछु भी आज सकाळे जो इंटरेक्शन हैला परे आज सकाळे 5:30 रे भी सेटा त माने सीवियर साइक्लोन स्टॉर्म रे थिला। लेकिन एबे जो आमे अंकलन करिछु माने से 830 रो माने सेटा टिके तार टिके तीव्रता टिक माने घटी जाईची। तो ताको आमे साइक्लोनिक स्टॉर्म कैटेगरी रे कहजो 80 रु 90 किलोमीटर पर आवर गस्टिंग टू 100। किंतु से इंटरेक्शन हैला टाइम रे सेटा जो 100 टू 110 गस्टिंग टू 120 थिला। तो एबे तार टिके कछि किंतु माने चक्रवात तूफान अभी भी अछि माने तार प्रभाव रहिबो। से जो आमे जो गुआ देइछु माने हम पर्टिकुलरली जो ओडिशा रो जो उपकूल राज्य गुड़ा करे आ तापरे किछिटा माने लागी कि जो इंटीरियर राज्य जिला गुड़ा करे सेते भी दिया है आ ता सत्ते सत्ते इवन माने झारखंड रो किछि पार्ट छत्तीसगढ़ रो किछि पार्ट आ वेस्ट बेंगल रो किछि पार्ट को भी दिया है जीवन। एबे साइक्लोनिक स्टॉर्म रे माने हैला 830 को तो तापरे अगला 6 घंटा रे माने या 9 घंटा माने 5:30 सुद्धा सेटा त माने अब टिके दबाव तार कमियो ताको डीप डिप्रेशन कहजु। तो तार प्रभावटा माने साइक्लोन स्टॉर्म रु आउटे डाउनग्रेड हेइबो डीप डिप्रेशन को। तो सेथरे 60 70 80 किलोमीटर पर आवर रो विंड स्पीड रहिबो। तो धीरे हम 24 आवर पर्यंत तार प्रभाव तो निश्चय रहिबो। आ तापरे जे वीक हे जाए त लो प्रेशर हे जाए वेलमार्क लो पे जाए किछिटा माने वर्षा तो रहे किंतु पवन रो गति टिके बहुत कम हो जाए। तापरे पवन रो जेते भी इंटेंसिटी घटुची त पवन रो वेग तो बहुत कमी कमी आसी जिवो। किंतु रेनफॉल तो जेते लो प्रेशर सिस्टम भी रहे किछि रेनफॉल तो हुए तो पूरा स्वाभाविक तो माने पूरा रेनफॉल हेबनी सेमती तो किछि कहबो। किंतु रेनफॉल रो रहबो लो प्रेशर सिस्टम जाय भी तो रेनफॉल रहबो। तापरे तार विंड स्पीड टा ग्रेजुअली जेतेले कैटेगरी डिप्रेशन डीप डिप्रेशन रो डिप्रेशन वेल मार्क लो हे जिवो धीरे धीरे सब्सिक्वेंटली ताने आ 24 आवर पर हम सेटा वीक हे जिवो वीक सिस्टम टे हे जिवो केवल वेल मार्क लो या लो प्रेशर एरिया रे परिणत हे जिवो। तापरे से भितरे तार प्रभाव रे टिकी वर्षा तो रहिबो किंतु माने तार डेंजर जो कोबा सेटा ता घटी जो पड़ी। फिशरमैन वार्निंग रे आज जो उपकूल अछि जो नॉर्थ वेस्ट बे जो कहू जो हमें ऑफ ओडिशा कोस्ट सेटा सेते तो आज तो वार्निंग अछि आज पई अछि काहेकि ना समुद्र तो पूरा शांत हेबन किछिटा माने क्लाउड सब तो अछि। तो आज तो एटलीस्ट माने हमर सियोर रहइबो वार्निंग ता काली ठू आमे पुणी आउथरे एबे अपडेट करिवु। काली ठू जदी माने केते परिमाण रे पूरा फ्री हेबो ना टिके हम टिके डाउनग्रेड कर देबु फिर में। किंतु आज पई तो पूरा अछि वार्निंग सब्सिक्वेंटली हम रीजनल सेंटर भी से माने देबे मछुआरा को अपडेट करिवे माने 26 थ्रू कोन कंडीशन। किंतु आज तो हमर वार्निंग ता पूरा रहिबो 25 किछिटा 26 भी रही पारे 26 टा फोरनू की कोन सेटा से पर्टिकुलर माने देखि की एबे हमें अपडेट करिवु।